વર્ષ બે હજારને પંદરમાં વડોદરાના એક શિક્ષક દ્વારા બોર્ડર પર આપણા દેશના જવાનોને રાખડી મોકલવાના અભિયાનની શરૂઆત કરવામાં આવી તેનો ઉદ્દેશ્ય એ હતો કે સરહદ પર આપણી સુરક્ષામાં લાગેલા બહાદુર જવાનોને તેમના ઘરથી એવો અનુભવ ના થાય કે તેઓ એકલા જ નથી આખો દેશ તેમની સાથે ઊભો છે આ ઉદ્દેશ્ય સાથે બે હજાર પંદરમાં વડોદરાના શિક્ષક સંજયભાઈએ તેમના કેટલાક વિદ્યાર્થીઓને એવી અપીલ કરી કે પંચોતેર રાખડીઓ એકઠી કરીને બોર્ડર પર મોકલવામાં આવે ત્યારથી જ્યારે પણ હવે રક્ષાબંધન આવે છે ત્યારે વડોદરાના શિક્ષક અને તેમના વિદ્યાર્થીઓ સ્વયંસેવક બની અને દેશ અને વિશ્વમાં વસતા ભારતીયોને રાખડી મોકલવા માટે અપીલ કરે છે દેશના વિવિધ ભાગો અને સમગ્ર વિસ્તારોમાંથી અનેક રાખડીઓ સૈનિકો માટે ભેગી કરવામાં આવે છે આ વર્ષે પણ તેમને ઘણા દેશો અને દેશના અનેક રાજ્યોમાંથી 61000 થી પણ વધુ રાખડીઓ મળી છે ત્યારે આ વાતને આગળ લઈ જતાં સંજયભાઈએ શું કહ્યું સાંભળો 2015 માં એક ક્લાસરૂમ મે યે પ્રવૃત્તિ શરૂ કરી થી તબ મેને મેરે છાત્રો સે કહા થા કે આપ મુજે રાખિયા દીજીએ ઓર લડકો કો કહા થા કે આપકે દિલ મે સૈનિકો કે પ્રતિ જો ભાવના હે વો શબ્દબદ્ધ કીજીએ તો મુજે લડકીઓ ને રાખિયા દી तो पचहत्तर राखियाँ थी और करीब करीब उतने ही खत मुझे लड़कों ने दिए मैंने वो बॉर्डर पर भेज दिए और रक्षाबंधन के दिन तीन लड़कियों को बॉर्डर से फोन आए और फिर कुछ लड़कों को मैसेजेस भी आए खत भी आए तो फिर दूसरे साल से यानी कि 2016 से मेरे भूतपूर्व छात्रों के साथ ये प्रवृत्ति मैंने ओपन टू ऑल कर दी और अब मुझे देश विदेश से राखियाँ आती है और हर साल हम ये बॉर्डर पर राखियां भेजते हैं इन ब्रेक मैंने मेरे स्टूडेंट्स के लिए प्रवृत्ति शुरू की थी आज भी उनके कारण ही ये प्रवृत्ति चालू है और भविष्य में भी उन्हीं के जरिए ये प्रवृत्ति होती रहेगी इस साल इकसठ हजार से ज्यादा राखियाँ हमें मिली है और ये राखियाँ कल बॉर्डर पर जाएगी तो कहां कहां से ये करीब करीब चौदह देशों से राखियाँ आई है चौदह राज्यों से राखिया आई है विदेश की बात करूँ तो अमेरिका से आती है इंग्लैंड से आती है दुबई से आती है ऑस्ट्रेलिया से आती है सिंगापुर से आती है फिजी नाम का एक छोटा सा बेट है वहाँ से आती है और जम्मू कश्मीर से भी राखिया आती है जहाँ हम यहाँ से राखिया वहाँ भेजते हैं वहाँ से भी राखिया आती है आसाम से राखिया यहाँ पहले से ये, ये रक्षाबंधन के दो महीने पहले ये प्रवृत्ति मैं शुरू करता हूँ और रक्षाबंधन के एक महीना पहले ये राखिया यहाँ से बॉर्डर के लिए रवाना हो जाती है से यहाँ से वो पोस्ट में जाता है कि ये पोस्ट के सिवा दूसरा कुछ जरिया है नहीं क्योंकि हर पोस्ट तक हर चौकी तक ये राखी पहुँचती है तो ये सिर्फ पोस्ट के माध्यम से ही जाती है हम लोगों राखी आज तो बहुत सारे देशों से आती है और मतलब वड़ोदरा से भी बहुत है बहुत सारे राज्यों से भी आ रही है तो वो सारी राखियाँ जो आती है हम लोग उसको सॉर्टिंग करते हैं उसका मतलब प्रॉपर एक बॉक्स में फिट करके सारी जगह देना होता है आदमी को सो so, हम लोग वो उसका सॉर्टिंग और पैकेजिंग करते रहते हैं ताकि सबको मतलब सारी जगह जहाँ पे भी हम भेज रहे हैं वहाँ सबको मिले ताकि क्योंकि ऑल ओवर मतलब बाहर से भी आ रही है विदेश से भी और उन्होंने अच्छे अच्छे खत भी लिखे हैं सो दे ऑल्सो मतलब उनको भी पता चलना चाहिए ना कि वो जो राखी भेज रहे हैं वो सही में कहीं जा रही है आप कितने साल से जुड़े हो? मैं पिछले 10 साल से जुड़ी हुई हूँ पहले से ही जुड़ी हुई हूँ सर के साथ तो किस तरह का ये 10 साल का एक्सपीरियंस कैसा रहा किसी का कमाल हाँ मतलब पिछले पिछले 10 साल में तो वैसे तो बहुत सारी जगह गई है तो कि कोई कोई मैसेज भी करता है कोई कोई कॉल्स भी करता है तो मेरे साथ जो पहले से मतलब जब मैं तीसरे साल में थी तब जो राखी भेजी थी और तब जो जिनको जिनके पास गए थे वो जो जवान है उनके साथ मेरा आज तक कॉन्टेक्ट रहा है और तो हमारी बातचीत होती रहती है कि मतलब वो कहाँ पे होते हैं और वो सब मुझे, बत, मुझे बताते रहते हैं कि कैसे हो कैसे नहीं हाल चाल पूछते रहते हैं तो अभी तक उनके साथ कांटेक्ट तो है वैसे तो बहुत सारे लोग उसे मैसेज आते हैं बट तो एक है जवान उनके साथ अभी तक कनेक्शन है तो कितना उत्साह रहता है जब ये उत्साह तो बहुत ही रहता है क्योंकि मतलब ये एक ऐसा है ना कि हमारा उनसे कोई नाता नहीं है बट स्टिल वी आर कनेक्टेड टू दैम और उनको भी मतलब उनका भी हमारे कोई नाता नहीं बट वो हमें एज अ एक फैमिली मानते हैं हमें और वो हमारे लिए वहाँ पे खड़े रहते हैं रक्षा करते मतलब इन रिस्पेक्टिव ऑफ एनी वेदर कंडीशन एंड ऑल वो हमारे लिए सब कुछ सह रहा है बट ये थोड़ा सा छोटा सा काइंड uh, मतलब क्या बोलते हैं उनका फैमिली जेस्टर जैसा हम ब, करते हैं उनके लिए तो ये आ, ये टेंथ ईयर है हमारा रक्षाबंधन विद इंडियन आर्मी का और ऐसे ही हर साल हम लोग राखियाँ अलग अलग मतलब सिर्फ बड़ोड़ा से नहीं तो और भी शहरों से और देश के बाहर से भी बहनें हमारे जो बॉर्डर पे सोल्जर्स हैं हमारे जो भाई हैं जो हमारे वहाँ पे रक्षा करते हैं दिन रात उनके लिए राखियाँ भेजते हैं और यहाँ पर हम उन्हीं सब राखियों का अच्छे से सॉर्टिंग पैकिंग करके उसका ठीक से पूजन करके फिर हम उन्हें बॉर्डर भेजते हैं तो आप कितने साल से जुड़े हो और किस तरह का एक्सपीरियंस है? आ, मैं सर के साथ ही मतलब संजय बचाओ सर के साथ मैं उनके स्टूडेंट ही हूँ और मैं इस प्रोग्राम में पाँच से पाँच से छः साल हो गए मुझे जुड़े हुए और मेरा एक्सपीरियंस तो काफ़ी अच्छा रहा है मतलब हम लोग मैंने भी लेटर भेजे थे वैसे काफ़ी सारी बहनें अपने भाइयों के लिए लेटर्स भेजते हैं और हमें रिवर्ट भी आता है वहाँ से तो वो फीलिंग बहुत अच्छी होती है અરુણાચલ પ્રદેશ અને આસામ જેવા સરહદી વિસ્તારો કે જ્યાં આપણા સૈનિકો તૈનાત છે તેમને મોકલવામાં આવે આ સાથે જ તેમના માટે એક મેસેજ અને મોકલનારનો ફોન નંબર પણ લખવામાં આવે છે જ્યારે પણ સૈનિકો સુધી આ રાખડી પહોંચે છે ત્યારે તેઓ ખૂબ ખુશ થાય છે અને મોકલનારને તેમનો આભાર માનવા માટે પણ બોલાવે છે બ્યુરો રિપોર્ટ ગુજરાત તક